Wheezing Cough. इसके लिए मेडिसिन है एंटीम आर्स, देन लोबेलिया इन्फ्लाटा के जिसमें पेशेंट अगर वॉक करता है तो उसका कफ बेटर होता है, ग्रिंडेलिया रोबस्टा के जिसमें फोमी म्यूकस होता है विच इज डिफिकल्ट टू डिटेच, एंड द लास्ट मेडिसिन इज स्पॉन्जिया टोस्टा के जिसमें ड्राई कफ होता है एज इफ द सॉ इज ड्रिवन थ्रू द पाइन बोर्ड। ये सारी मेडिसिन है वीजिंग कफ के लिए, और वीजिंग कफ जनरली हमें अस्थमा में देखने को मिलता है, तो अस्थमा में वीजिंग कफ हो तो ये 4 मेडिसिन है। नाउ नेक्स्ट इज Whooping Cough. द मेडिसिन आर फर्स्ट इज ड्रोसेरा कि जिसमें पैरोक्सिस्मल कफ होता है और इट इज वर्स ऑन लाइंग डाउन। द सेकंड मेडिसिन इज कोरेलियम रूब्रम के जिसमें जो भी पैरोक्सिज्म है कफ का पैरोक्सिज्म इट इज फॉलोड बाय whooping कफ। नेक्स्ट मेडिसिन इज एंटीम टार कि जिसमें टू मच रैटलिंग, पेशेंट को चेस्ट में वीकनेस होती है और पेशेंट उसका जो भी एक्सपेक्टोरेशन है वो रेज नहीं कर पाता। इपिकाकुआना जिसमें सफोकेटिव कफ है, चाइल्ड जो होता है उसका फेस ब्लू हो जाता है और चाइल्ड स्टिफ बन जाता है। एंड द नेक्स्ट मेडिसिन इज लीडम पाल कि जिसमें ऑल्टरनेटिंग विथ रूमेटिज्म और कफ है उसके साथ साथ आपको हिमोप्टिसिस भी देखने को मिलता है। नाउ नेक्स्ट कफ इज Barking Cough. बार्किंग कफ के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है हिपार सल्फ कि जिसमें ड्राई हॉर्स कफ है एंड कफ इज एग्रावेटेड व्हेनेवर एनी पार्ट ऑफ द बॉडी इज अनकवर्ड, तो उसके लिए आती है हिपार सल्फ। नेक्स्ट मेडिसिन है सेम्बुकस नाइक्रा कि जिसमें बार्किंग कफ के साथ साथ बहुत सारा स्वेटिंग पर्सपिरेशन भी देखने को मिलता है। नेक्स्ट मेडिसिन इज एकोनाइटम नेपेलस जिसमें क्रूपी कफ है। उसके बाद आती है काली बाइक्रोमिकम जिसमें जो साउंड है वो ब्रासी साउंड होता है, और काली बाइक्रोमिकम में जो एक्सपेक्टोरेशन होता है वो रोपी स्ट्रिंजी होता है, ग्रीनिश कलर का होता है। उसके बाद आती है फॉस्फोरस के जिसमें लैरिंजाइटिस देखने को मिलता है और हॉर्सनेस ऑफ वॉइस देखने को मिलता है। नेक्स्ट कफ, यस स्मिथ। Paroxysmal Cough. 1 paroxysm. तो इसके लिए मेडिसिन है कैलकेरिया का। स्मिथ नेक्स्ट। 2 paroxysm. ड्राई कफ इन द इवनिंग एंड नाइट एंड लूज इन द मॉर्निंग, तो उसके लिए मेडिसिन आएंगी पल्सेटिला प्रेटेंसिस। अदर पैरोक्सिस्मल कफ के लिए मेडिसिन है, एक है मर्कसोल के जिसमें 2 पैरोक्सिज्म होते हैं और एक है क्यूप्रम मैन के जिसमें 3 पैरोक्सिज्म होते हैं। सो दिस इज लैरिंजियल कफ। यस स्मिथ। यहां पे आपने देखा कि टिकलिंग है थ्रोट पिट में, तो उसके लिए मेडिसिन आएंगी रूमैक्स। नाउ इफ देर इज कोल्ड सेंसेशन व्हेन इंस्पायरिंग, तो उसके लिए मेडिसिन आएंगी ब्रोमियम। नाउ इसके अलावा बहुत सारी मेडिसिन हैं जैसे कि हैकिंग कफ एट नाइट एंड ड्रॉपिंग ऑफ म्यूकस पोस्टीरियरली, तो उसके लिए है स्टिक्टा। whooping कफ अटैक्स एंड विद वॉमिटिंग, तो उसके लिए है कोकस कैक्टाई। पेन इन डिस्टल पार्ट्स ऑफ द बॉडी ऑन कफिंग, तो उसके लिए आएगी कैप्सिकम एनम। तो आज कफ वाले लेक्चर में बस इतना ही। होप यू लाइक माई लेक्चर। प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल मेडिटॉक्स। थैंक यू वेरी मच।